इतने हाथ नहीं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं सलमान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, अगर मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं और लाइक करें ताकि आने वाली हर वीडियो आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ बहुत ही प्यारे परिंदे। तोते के अंडे नीचे गिरे हुए हैं।